गुवाहाटी के रास्ते दिब्रुगढ़ को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 5 पर आ रही है। धन्यवाद। 504 दिब्रुगढ़ राजधानी एक्सप्रेस from 2 दिब्रुगढ़ वाया छपरा गाड़ी संख्या 20504 दिब्रुगढ़ राजधानी एक्सप्रेस स्टेशन पर छपरा दिब्रुगढ़ को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 5 पर आ रही है। धन्यवाद। गाड़ी संख्या 20504 न्यू जलपाईगुड़ी गुवाहाटी के रास्ते दिब्रुगढ़ को जाने वाली न्यू जलपाईगुड़ी गुवाहाटी के रास्ते दिब्रुगढ़ को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 5 पर आ रही है। धन्यवाद। दिब्रुगढ़ वाया छपरा जंक्शन न्यू जलपाईगुड़ी गुवाहाटी has arrived on platform number 5. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए गाड़ी संख्या 20504 न्यू दिल्ली दिब्रुगढ़ राजधानी एक्सप्रेस Yep. दिब्रुगढ़ राजधानी एक्सप्रेस